ग्रैबनिक्स का यह वायरलेस कार वैक्यूम क्लीनर छोटा है लेकिन ताकतवर है। सीट के नीचे जमी धूल, बाल और छोटे कचरे को आसानी से साफ कर देता है। इसका फोल्डेबल डिजाइन बहुत काम का है, कार में कम जगह घेरता है और एक हाथ से आराम से इस्तेमाल हो जाता है। USB से चार्ज होने की सुविधा काफी सुविधाजनक है। सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें ब्लो और सक्शन दोनों मोड हैं, जिससे कोनों की सफाई आसान हो जाती है। हल्का होने के बावजूद इसकी पकड़ मजबूत है। घर और ऑफिस में भी इसका उपयोग हो सकता है। ग्रैबनिक्स से खरीदने का फायदा यह है कि प्रीपेड ऑर्डर पर 25% ऑफ मिल जाता है, जिससे यह शानदार डील बन जाती है। छोटी मशीन, बड़ा काम।